नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पाल। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल डीएमसी जॉब अलर्ट में। दोस्तों, इस समय की बहुत ही बड़ी अपडेट उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन की तरफ से है, जिसमें कि आज 2 नोटिस जारी हुए हैं अभी शाम के समय 6 फरवरी को। तो देखिएगा नोटिस क्या है, उससे आगे चलते हैं। आप से रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल डीएमसी जॉब अलर्ट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आप यूट्यूब पर डालेंगे डीएमसी जॉब अलर्ट तो आपको चैनल आ जाएगा, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दीजिए। तो चलते हैं सीधे, देर न करते हुए सीधे वीडियो की तरफ। देखिए दोस्तों, आप जैसा कि देख पा रहे होंगे, आज ही की डेट में 6 फरवरी को आयोग के विज्ञापन संख्या 8 परीक्षा सम्मिलित कनिष्ठ सहायक मुख्य परीक्षा 2021 के अंतर्गत विज्ञापित कुल 1262 पदों पर चयन हेतु लिखित परीक्षा मुख्य के स्कोर के आधार पर चयन के अगले चरण टंकर परीक्षा के लिए जो शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थी, वो जो देखिए 1262 पदों के लिए कुल अभ्यर्थी जो शॉर्टलिस्ट हुए हैं वो 15,174 अभ्यर्थी इन्होंने शॉर्टलिस्ट किए हैं। ठीक है, 15,174 अभ्यर्थी, ये लगभग 12 गुना है। ठीक है, 12 गुना अभ्यर्थियों को टाइपिंग के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया। जो कट ऑफ देखिएगा क्या है, कट ऑफ है जनरल की गई है 48.25, एससी की है 44.25, अनुसूचित जनजाति की 40.50, अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी की 48.25 और ईडब्ल्यूएस की 48। तो देखिएगा ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस लगभग सब बराबर ही जा रही है कट ऑफ, इनमें कोई अंतर नहीं रह रहा। ये देखिए क्षेत्रीय आरक्षण वाले हैं जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हो गए, महिला हो गई और ये उत्कृष्ट खिलाड़ी। ठीक है, तो ये लगभग देखिए ये 41.75 है, महिलाओं की 47.50 है और एक्स सर्विसमैन की 27 है। ठीक है, और ये अपने पीएच जो फिजिकल हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए। ठीक है, तो ये थी इसकी 1262 पदों के कनिष्ठ सहायक के उनके अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी अपडेट है। अब चलते हैं हम दूसरी खबर के लिए। दूसरी खबर है भी आयोग की तरफ से आई है आज। ठीक है, चलते हैं उसकी तरफ। देखिएगा दोस्तों, दूसरी अपडेट ये है जो कि आज ही की डेट में इसका भी शॉर्ट लिस्ट जो हुआ है, कैंडिडेट हुए हैं 477 पदों के लिए था। जो पैट 2022 के आधार पर नॉर्मलाइज स्कोर के आधार पर मुख्य परीक्षा के लिए ये था। प्रवर्तन कांस्टेबल जो हमारी परीक्षा होगी मुख्य परीक्षा, उसके लिए शॉर्ट लिस्ट हुए हैं कैंडिडेट। ये 46.90 इसकी कट ऑफ गई है जनरल की, और अनुसूचित जाति की गई है 46.90 और अनुसूचित जनजाति की भी इतनी है। सभी की लगभग एक बराबर कट ऑफ है, टोटल सभी की बराबर कट ऑफ इन्होंने दी है इस बार। और ये देखिए स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रित के लिए 41.87 कट ऑफ गई है। ठीक है, और महिलाओं के लिए वांछित संख्या में अभ्यर्थी संबंधित मूल श्रेणी में सम्मिलित नहीं है, ये सब ये। ठीक है, तो ये देखिए इसमें क्या था, जो प्रवर्तन सिपाही के जो पद हैं 477 जो पद हैं उनमें इन्होंने कुल कैंडिडेट 28,368 शॉर्ट लिस्ट किए हैं। ठीक है, तो ये था यूपी TSSC की तरफ से आज की बहुत बड़ी अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।